बई चन्नी 53 दे क्योंकि डैडी 855 साडे कोल प्रीत चीमे का डैडी सर्वजीत चीमा कोई पहुंचा है हेलो धन्यवाद एक पीत भाई पहुंचा गया है ਇਹਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ ਬਈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ अगर क्योंकि कारतूस सेंटर तो आया करो भाई वाह अगर जिथे अज कमेटी पूरी संस्था अगर विखे माजरे वाले भी पूरे सुखत हो गए थे क्योंकि भाई जे सत्त ना होंगे तो 9:30 बजे का फिर दूजा राउंड क्लीयर नहीं होना सीगा 6 ਨੂੰ ਵੀ ਪਰਵਾਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਥੇ देर गया छोटे भाई यार साइड वाला रखिया मेरा छोटे भाई तुम्हें ट्रैक्टर लेके कबीर पहुंचा दे